प्याज पीसकर नाभि पर लेप करने से अतिसार में लाभ होता है। हिचकी आने पर कैथे का रस, शहद और पीपल के साथ खाने से लाभ होता है। विषपिल के फलों को 250 ग्राम पानी में डालकर उसमें शक्कर व जीरा मिलाकर पीने से शीतपित्त में लाभ होता है। मोरथली के इत्र में लौंग घिसकर गर्म करके जोड़ों के दर्द पर लेप करने से 2-3 दिन के प्रयोग के बाद ही पूरी तरह आराम मिल जाता है। कच्ची भिंडी को मिश्री के साथ 7 दिन तक सेवन करने से सुजाक व धातु रोग जाता रहता है। 6 ग्राम मेथी और 20 ग्राम शहद पानी में घोलकर सेवन करने से बलगमी, खांसी और दमा में लाभ होता है। 2 ग्राम चौलाई की जड़, 2 ग्राम रसौत को शहद के साथ मिलाकर 7 दिन तक सेवन करने से हर प्रकार का प्रदर रोग दूर हो जाता है। रात को सोते समय पान में 1 माशा मुलहठी का चूर्ण रखकर उसका रस चूसने से गले का दर्द दूर होता है। चेहरे पर झाई होने पर तारपीन का तेल मलकर कुछ देर बाद धो दे। कलौंजी को सिरके के साथ पीसकर चेहरे पर लेप करने से दांत तथा मुहासे ठीक होते हैं। यदि चोट लगने पर खून बहने लगे तो शुद्ध खड़िया मिट्टी छिड़ककर पट्टी बांधने से रक्तस्राव बंद हो जाता है। बबूल की लकड़ी के कोयले व लींग महीन पीसकर सुबह शाम मंजन करने से दांत साफ तथा दुर्गंध रहित बनते हैं। पीली मिट्टी को महीन पीसकर पानी के साथ गाढ़ा लेप बनाकर पेड़ों पर लेप करने से रुका हुआ पेशाब खुलकर आता है। मुंह आने पर सुपारी तथा बड़ी इलायची को जलाकर उसकी राख मुंह में छिड़कने से मुंह ठीक हो जाता है। मिर्गी तथा हिस्टीरिया से बेहोश होने वाले रोगी को नौसादर तथा बिना बुझा चूना संभाग लेकर उसमें 2 बूंद पानी में डालकर बेहोश व्यक्ति को सुंघाने से उसे होश आ जाता है। कैथे के गूदे में सोंठ, काली मिर्च, पीपल का चूर्ण, शहद व शक्कर मिलाकर सेवन करने से अजीर्ण दूर होता है और भूख खुलकर लगती है। हथेली और तलुओं में जलन होने पर विपिल का तेल लगाने से जलन शांत होती है। फोड़ा या नासूर होने पर मोरधली के बीज पर मिश्री संभाग लेकर उन्हें घिसकर लेप करने से लाभ होता है। भिंडी की जड़ 50 ग्राम, मिश्री 10 ग्राम, इलायची व काली मिर्च 5-5 ग्राम पीसकर पीने से धातु रोग जाता रहता है। तंबाकू, अकरकरा, काली मिर्च, फिटकरी व कपूर को महीने पीसकर प्रातः और सांझ मंजन करने से हिलते हुए दांतों की जड़ मजबूत होने लगती है। चौलाई को पकाकर घी के साथ खाने से बहुमूत्र रोग दूर हो जाता है। बच्चों की सांस चलने, पसली में दर्द होने पर पान पर सरसों का तेल लगाकर हल्का सुहागा गर्म कर दर्द वाले स्थान पर बांधने से लाभ होता है। यदि पेट फूल जाए तो जरा सा तारपीन का तेल लेकर पेट पर हल्की मालिश करने से शीघ्र आराम मिलता है।